नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आप ये एम्पलीफायर देख रहे हैं, इसमें आवाज़ की प्रॉब्लम है, साउंड नहीं आ रहा। दोस्तों, इसमें कोई वायर भी नहीं हटा है, हमने सभी वायर चेक कर लिए हैं। दोस्तों, हमने इसे खोल के आपको दिखा रहा हूँ, देखिए दोस्तों हमने इसकी आईसी निकाल दिया है, देख सकते हैं। दोनों आईसी ख़राब निकली इसकी। दोस्तों, आपको आईसी ऐसे तरीके से निकालना है ताकि कोई भी ट्रैक हटे नहीं, टूटे नहीं। आप देख सकते हैं हमने कितने अच्छे तरीके से निकाला है। चलिए दोस्तों, नई आईसी लगा के दिखाते हैं। दोस्तों, आईसी कोई भी लगाएं, कृपया इसे अच्छे से क्लीन करके लगाएं ताकि हमारी आईसी ज़्यादा दिन तक चले। दोस्तों, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आईसी लगा के दिखाते हैं आपको किस तरह से अच्छे से सोल्डरिंग करना है। दोस्तों हमने 2 आईसी ले ली है, आप देख सकते हैं 2 आईसी। दोस्तों, इसे लगाना कैसे है, चलिए आपको दिखाते हैं। दोस्तों, इसमें सिंबल बना होता है लगाने के लिए। दोस्तों, आपको पहले इसे अच्छी तरीके से सेट कर लेना है, इस तरह से दोस्तों अच्छे से। दोस्तों, पहले सोल्डरिंग नहीं करना, इसे पहले अच्छे से इसे कवर कर देना है। चलिए दोस्तों, इसे कवर करके दिखाते हैं आपको। दोस्तों, हमने इसे अच्छे से कस दिया है पेच से, आप देख सकते हैं। दोस्तों, इसके ये कनेक्शन ज़्यादा उठे नहीं होने चाहिए। चलिए दोस्तों, आपको सोल्डरिंग करने का तरीका बताते हैं कैसे करना है। दोस्तों, आपको पेस्ट ले लेना है इस तरह से अच्छे से। दोस्तों, आपको सभी पिन पे थोड़ा थोड़ा लगा देना है पेस्ट को अच्छे से, इस तरह से। इस तरह से दोस्तों सभी पिन पे हमें पेस्ट लगा देना है अच्छे से। चलिए दोस्तों, इसे सोल्डरिंग करके दिखाते हैं। दोस्तों, इसे अच्छे से सोल्डरिंग करना है, चलिए करते हैं। दोस्तों, ऐसे सोल्डरिंग करना है ताकि कोई भी कनेक्शन आपस में टच ना हो, और हल्के से रांगे से करना है आपको, ज़्यादा रांगा यूज़ नहीं करना है। चलिए दोस्तों, आपको पूरा करके ही दिखाते हैं। हमने दोस्तों अच्छे से इसे सोल्डरिंग कर लिया है, आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, इसे क्लीन करके दिखाते हैं। आपको अच्छे से इसे क्लीन करना होगा। चलिए दोस्तों, इसको अच्छे से साफ कर लेते हैं। दोस्तों, आप देख रहे होंगे हमने अच्छे से इसे साफ कर लिया है, एक एक पॉइंट आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, इसके वायर लगा के आपको दिखाते हैं। हमारा कंप्लीट हुआ है, लाइन दे दिया है, आप देख सकते हैं इधर। दोस्तों, आपको इसे चला के दिखाते हैं। Bluetooth mode. आप शायद सुन पा रहे होंगे दोस्तों। FM mode. AUX mode. दोस्तों, इसकी आवाज़ बहुत ही क्लियर है। दोस्तों, वीडियो देखने का आपका धन्यवाद। मिलते हैं किसी नए टॉपिक पे नेक्स्ट वीडियो में।